दोस्तों रुको रुको, दोस्तों रुको, मेरी बीवी सख्त बीमार है, मुझे एक दवा की जरूरत है, एक जंगल में मिलेगा, तो मुझे आप लोगों की सपोर्ट चाहिए। मेरी बीवी को कैंसर है। एक बुजुर्ग ने बताया कि इसका दवा मिल सकता है, लेकिन एक जंगल में है। लेकिन मुझे पता नहीं उस जंगल में क्या है, लेकिन मैं दवा लेने जा रहा हूँ। आज जो भी मेरे रास्ते में आएगा मुझे उसकी कोई परवाह नहीं, मैं दवा लेकर ही आऊंगा। मैं अपनी बीवी से बहुत प्यार करता हूँ, मैं अपनी जान की परवाह नहीं करूंगा। दोस्तों आप लोगों की सपोर्ट चाहिए, मुझे लाइक और सब्सक्राइब करो ताकि मैं इसे हरा सकूं। अगर इसकी दूसरी पार्ट चाहिए तो मुझे सपोर्ट करें, फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अभी मैं आ गया हूं मैदान में दोस्तों।